वाल्व के पेशेंट को एक डेफिनेट और फिक्स डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप फिक्स डाइट को मेंटेन करके चलते हैं तो आपका आईएनआर नॉर्मल रहेगा, आपका आईएनआर सेट हो जाएगा आने वाले 1 साल 2 साल के बाद। जैसे सर्जरी होती है, सर्जरी के 1 साल 2 साल के बाद आईएनआर का लेवल हमारे बॉडी में सेट हो जाता है। तो आप ऐसा देखेंगे कि आपका आईएनआर जो है एक कांस्टेंट, कुछ वेरिएशन में कांस्टेंट लेवल पे आता है। और क्योंकि तब तक आप अपना खाने के पैटर्न को सेट कर चुके होते हैं और फिक्स कर चुके होते हैं, ऐसा इसलिए होता है। और ये बहुत ज़रूरी है कि आपका आईएनआर एक वैल्यू में सेट हो जाए, फिक्स हो जाए, और जिससे कि आपको ब्लीडिंग और क्लॉटिंग के प्रॉब्लम से बचे